वृद्धि पाइबा वर्षार प्रकोप आज आउ काली प्रबल वर्षा आशंका। तो चलो देखा संपूर्ण अपडेट कौन रोचे। बंगोपसागर उपर रही घूर्णिबलय जो राज्य में वर्षा जारी रही। राज्य एकाधिक स्थान में वर्षा होता बेले धीरे धीरे वर्षार प्रकोप वृद्धि पाइबा नहीं आकलन कर विशेषकर रथयात्रा में पुरी समेत राज्य विभिन्न स्थान में वर्षा होवर संभावना रोचे। पाणीपाग विशेषज्ञ प्रोफेसर सुरेन्द्रनाथ पशुपालक कहते आज दक्षिण ओडिशा उपकूल संलग्न बंगोपसागर एक लघुचाप सृष्टि होब। यह 8 तारिख अर्थात काली अभ्यंतरण ओडिशा और छत्तीसगढ़ उपर रही संभावना रही। लघुचाप प्रभाव में आसंता 5 दिन पर्यंत राज्य में वर्षा होपे। तेबे एही समय भारी वर्षार संभावना कम रही। प्रत्येक दिन अनेक स्थान में स्वल्प केतेक स्थान में मध्यम और 1-2 स्थान में भारी वर्षा होपे। तेबे 7 और 8 तारिख अर्थात आज एवं काली रथयात्रार उभय दिन में पुरी में समुदाय 30 ରୁ 35 मिलीमीटर लेखाएं वर्षा होपे। आज सकाळ संध्या पर्यंत झिपिझिपि स्वल्प राति पर्यंत काली सकाळे झिपिझिपि और संध्या 6टारे सुखिला पाग रही संभावना रही प्रोफेसर पशुपालक कहते। तो चलो देखिए परवर्ती अपडेट कौन रही। खुशी रे झुमिबे कर्मचारी 8म वेतन कमिशन को नहीं आसिला बड़ खबर। चलो देखा संपूर्ण अपडेट कौन रही। यदि आपण मध्य जने सरकारी कर्मचारी तेज सरकार द्वारा आपण शीघ्र बड़ उपहार मिलवाक जाउछे। 8म वेतन आयोग को नहीं आसिला बड़ अपडेट। प्रति 10 वर्ष कर्मचारी वेतन एवं भत्तार समीक्षा पर सरकार एक वेतन आयोग गठन करिथांती। तेणु वर्तमान देश में 8म वेतन आयोग गठन हेबो। सरकारी क्षेत्र में कार्य करुवा देश में लक्ष लक्ष कोटी कर्मचारी मानक वेतन वृद्धि समीक्षा को अपेक्षा करिसेंती। एनडीए सरकार केंद्र को पुणी फेरिसेंती। वर्तमान केंद्रीय कर्मचारी को सुविधा देवाई शीघ्र 8म वेतन आयोग गठन करा जाई परिबो। संप्रति गणमाध्यम रिपोर्ट रे यह कहुଯାଇଛି जे सरकार खूब शीघ्र एक बड़ निष्पत्ति नहीं पारंती। आमे आपनको कहबु जे मोदी सरकार जुलाई मासरे बजेट उपस्थापन करबा को जाउछन्ते। बजेट 2024 रे बड़ घोषणा करा जिवो जेउथिरे लोकंक प्रत्येक विभाग पई अनेक बड़ घोषणा करा जाई पारे। खबर मध्ये रहिछि जे सरकारी कर्मचारी को 8म वेतन कमिशन गठन रे एक खुशी खबर देबे सरकार। तो यूनियन बजेट रे 2024-25 रे अनेक सेक्टर एवं सिगमेंट सब्सिडी टिकस रिलीफ एवं अन्य सब्सिडी आशा करा जाउथिला बेले समान कर्मचारी पई 8म वेतन आयोग रे एक बड़ घोषणा होई पारे। तो चलो देखिया परवर्ती अपडेट कौन रही। 2 दिन रथयात्रा 8 तारिख रे राज्य रे बंद रहिबो समस्त शिक्षानुष्ठान। चलित वर्ष 2 दिन हेब रथयात्रा। एथिपई 8 तारिख रे समस्त सरकारी और बेसरकारी शिक्षानुष्ठान बंद रहिबो। चलित वर्ष श्रीजीव को गुंडीचा यात्रा 2 दिन धरी चलुथिबारु सोमवार समस्त सरकारी और बेसरकारी स्कूल कॉलेज बंद रहिबो। एने विद्यालय और गणशिक्षा विभाग एवं उच्च शिक्षा विभाग पक्षरु सूचना दिया जायछि। चलो देखिए परवर्ती अपडेट कौन रही। पीएम किसान योजना कालिया योजना हेब एकाठी कृषकों को मिलिबो 2 गुण फायदा। तो चलो देखिए संपूर्ण अपडेट कौन रही। कृषक मानक एक बड़ घोषणा करिसेंती राज्य सरकार। एणिक राज्य सरकार कालिया योजना लाभवान होइथिबा हिताधिकारी माने प्रधानमंत्री किसान योजना में सामिल होई परिबे। कृषक मानकर आर्थिक विकास क्षेत्र में आउ एक पदक्षेप नहीं बीजेपी सरकार। निर्वाचन समय बीजेपी देथिबा प्रतिश्रुति को एबे पूर्ण करबा आरंभ करिसेंती। एथर निर्वाचन में बीजेपी ना थिला 2 थर पद्म 2 गुण विकास। एबे सही प्रतिश्रुति को पूर्ण करबा को जाउची ओडिशार नुआ सरकार। ओडिशार नुआ सरकार गठन हेबा परे चाषी आय वृद्धि उद्देश्य समृद्ध कृषक नीति को खूब शीघ्र कार्यकारी करने को गुरुत्व देइछंती बीजेपी सरकार। कृषि विभाग समीक्षा बैठक पर एने सूचना देइछंती मुख्यमंत्री मोहन चरण माझी। ए व्यतीत राज्यर कृषकों 58टी शीतल भंडार निर्माण कराजिबो। सब डिविजन स्तर में शीतल भंडार प्रस्तुत करने मुख्यमंत्री सूचना देइछंती। तेबे एही समृद्धि कृषक नीति को यथाशीघ्र लागू करने मुख्यमंत्री जारी करिसेंती। तो चलो देखिए परवर्ती अपडेट कौन रही। महिला केंद्र सरकार बड़ योजना प्रति अकाउंट को आसिबो 5000 टंका। तो चलो देखिए संपूर्ण अपडेट कौन रही। केंद्र सरकार अनेक प्रकार कल्याणकारी योजना चलाउछंती। महिला सशक्तिकरण लक्ष्य सहित एपरि अनेक योजना अच्छी जहाँ महिला को लाभ प्रदान करिथाए। ए योजना गुड़िक मध्यरु गोटे हेउची प्रधानमंत्री मातृवंदना योजना। ए योजना अधीन सरकार महिला मानक सीधासलख आर्थिक सुविधा प्रदान करिथांती एवं समानकर अकाउंट रे 5000 टंका जमा करिथांते। ए योजनार किपरि लाभ हेबो आसंतु जानि नबा। गर्भवती महिला को सरकार 5000 टंका देउछंती। सरकार द्वारा लागू होइथिबा प्रधानमंत्री मातृत्व वंदना योजना अधीन रे गर्भवती महिला को 5000 टंका आर्थिक सहायता जोगाई दिया जाउछे। विशेषकर आर्थिक पछुआ महिला सरकार 2017 रे ए योजना आरंभ करथिले। सरकार एही राशि 3 किस्ती रे देबे। ए योजना अनुसार पंजीकरण समय हिताधिकारी माने आवेदन को जांच करेंगे एवं प्रथम किस्ती भाव में महिला अकाउंट रे 1000 टंका जमा करेंगे। गर्भधारण 6 मास पर 2000 टंकार द्वितीय किस्ती महिला अकाउंट को पठाଯିବ। 2000 टंकार अवशिष्ट और अंतिम किस्ती पिला मानक जन्म पर हस्तांतर कराଯିବ। तो चलो देखिए परवर्ती अपडेट कौन रही। सेल रे पूर्ण हेब मैनेजमेंट ट्रेनिंग पदवी सुजोग नेबे इंजीनियरिंग पिला। तो चलो देखिए संपूर्ण अपडेट कौन रही।
ए विज्ञप्ति अनुसार अनेक पदवी पूरण हेब जदि आपण एही बैंक रे चाकरी करिया चाहती तेज विस्तृत भाव जाणा निहाती आवश्यक। ए नियुक्ति माध्यम मैनेजमेंट ट्रेनिंग पदवी पूरण हेब एने ऑनलाइन माध्यम आवेदन करने पड़ो। एने उभय पुरुष और महिला आवेदन करेंगे। इंजीनियरिंग करथिबा पिला यार सुजोग नहीं पारे। एही नियुक्ति माध्यम 200 रु अधिक पदवी पूरण करा योग्य आग्रही प्रार्थी मैंने सेल ऑफिशियल वेबसाइट sel.co.in को जाई आवेदन करेंगे और यार संपूर्ण विज्ञप्ति देखिपारे। ऑनलाइन आवेदन तारीख 5 जुलाई आरंभ हो सारी। ऑनलाइन आवेदन शेष तारीख 25 जुलाई रही। विभिन्न पदवी में शिक्षागत योग्यता भिन्न भिन्न रही। जेकोसी स्वीकृत विश्वविद्यालय केमिकल, सिविल, कंप्यूटर, इलेक्ट्रिकल, मेकानिकल, इलेक्ट्रॉनिक एवं मेटालिक रे इंजीनियरिंग डिग्री हासिल करथिबा जरूरी एवं संपूर्ण विवरण जानिया ऑफिशियल वेबसाइट को विजिट करेंगे। सर्वाधिक बयस 28 वर्ष रही। बयस गणना 27/7/2024 अनुसार करा। मासिक दरमा सर्वनिम्न 60,000 टंका, सर्वाधिक 1,80,000 टंका रही। साधारण वर्ग ओबीसी ईडब्ल्यूएस 700 टंका रही। आवेदन शुल्क एससी एसटी विभागीय प्रार्थी पीडब्ल्यूडी 200 टंका रही। चयन प्रक्रिया गेट 2024 परीक्षा आधार चयन करा डॉक्यूमेंट जांच कर आपको चाकरी दिया। तो योग्य और आग्रही प्रार्थी मैंने शीघ्र जाकर आवेदन करनी। तो सारा दिन पर गुरुत्वपूर्ण खबर जानापी आम चैनल को सब्सक्राइब रखुद और वीडियो को लाइक कर दिंतु।